हेलो गाइस, कैसा आप सब। फिर से स्वागत है नए वीडियो में। हमारे पास है ये i20 पेट्रोल और हम आपको दिखाने वाले हैं। ये देख लीजिए, स्टार्टिंग में ये हमारे पास आई है। तो देख लीजिए, इसमें चेक इंजन लैंप जो है वो ब्लिंक कर रहा है। ये चेक इंजन लैंप आ रहा है और गाड़ी मिसफायर हो रही है। हमें चेक करना है क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर, ठीक है। हम आपको दिखाने वाले हैं, वीडियो में बने रहिए। तो देख लीजिए, हम इसको चेक करने वाले हैं। मिसफायर गाड़ी कर रही थी, तो जो ये कोयल है हम इसको निकाल के चेक कर लेते हैं। देख लीजिए, अभी तो ये ठीक है, 1 नंबर 4 नंबर है। और फिर इसी तरीके से हम 3 नंबर निकालेंगे। देख लीजिए किस हिसाब से इसके अंदर ये पानी है। तो देख लीजिए, इसमें पानी आया हुआ है और प्लग में भी पानी भरा हुआ है। ये देख लीजिए, इसके प्लग में पानी भरा हुआ है। इस टाइप से हम सब चेक करेंगे। ये देख लीजिए, इसमें भी पानी आया हुआ है। बंदे ने कहीं वॉशिंग कराई थी, उसके बाद ये दिक्कत आनी स्टार्ट हो गई है। देख लीजिए, तो देख लीजिए क्या कंडीशन है प्लग की। स्पार्क प्लग ये ख़राब हो चुके हैं। हम इनको चेंज करने वाले हैं और इनकी सफाई करने वाले हैं। देखिए, हमारे पास 16 की गोटी और को खोलने वाले हैं। साइड से देखिए क्या दिक्कत है। तो देख लीजिए, हमारी गाड़ी में चेकिंग, हमने प्लग वगैरह का तो काम कर दिया है। गाड़ी में वाइब्रेशन ख़त्म हो गई है, मिसफायर होना बंद हो गई है गाड़ी। तो ये चेक इंजन लैंप आ रहा है, हम इसको रीसेट करने वाले हैं। ये देख लीजिए, हमारे पास OBD टूल है, छोटा वाला। इस टाइप का टूल होता है, ये आप कहीं मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। और ये देख लीजिए, हम आपको लाइव दिखाते हैं किस टाइप से चलता है। ये देख लीजिए, फॉल्ट कोड और ये शो कोड। ये देख लीजिए, P0300 P0303 ये चारों स्पार्क प्लग का कोड बताए थे। इसके अंदर पानी भरा हुआ था, इसलिए मिसफायर हो रही थी गाड़ी। तो हम इसको रीसेट करने वाले हैं। इस टाइप से हम इसको रीसेट करने वाले हैं। एक बार और चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए आपको क्या कोड है इसके अंदर। तो देख लीजिए, 1 2 3 4 चारों कोयल का कोड आ रहा था इसके अंदर। और हम इस टाइप से इसको फॉल्ट क्लियर कोड करने वाले हैं। देख लीजिए, इसको यस करने वाले हैं। ये हमारा कोड क्लियर हो चुका है। एक बार और चेक करते हैं, पेंडिंग में तो नहीं है। ये देख लिए, ये है शो पेंडिंग फॉल्ट। देखिए, नो पेंडिंग फॉल्ट कोड इश्यू। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करने वाले हैं, आपको दिखाने वाले भी हैं। ये देख लीजिए, हमारा चेक इंजन लैंप चला गया हमारे OBD टूल OBD की मदद से। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।